together for Akansha Ranjan, student of cinema. Divyanka Tripathi from the show Banu Main Teri Dulhan. सरस्वती चंद्र फ्रॉम 1000 में मेरी बहना है निया शर्मा फ्रॉम 1000 में मेरी बहना है from Chal, Shay or Maad. मंजिल हमें यशश्री मसूरकर फ्रॉम रंग बदलती ओढ़नी
कॉमेडी का। From love marriage या arranged marriage. Shamin Manan from संस्कार. From एक ननंद की चाबी मेरी भाभी आसिया काजी फ्रॉम ना बोले तुम ना मैंने कुछ कहा from Adalat. The famous Bollywood playback singer. Purity of a woman. चल बना
with her daughter Sia. Rajan Shahi, producer of Director's Cut, with his daughter Ishika. With her daughter Kaveri. From the Buddy Project with his daughter Zahra. With her daughter Meera. Jaffrey, fashion designer, with her daughter Alfia. Ragini Khanna from Sasural Gena Pool with her mother Kamini Khanna. With this little angel, Chennav.
from Mahadev with her daughter Kulbir, with her mother Kulbir Channa. With Amara. Ayub Khan from Uttar with his daughter Tahura. From Vidai with his little angel Pari. Vishwajit Pradhan from Maryada Lake in Kaptak with his pretty daughter Dhruvika. Gupta, President Sony Entertainment Limited, with his daughters Tanvi and Trisha. With his daughter Atya. The prominent music director and singer with his daughter Reva. With the ability to be passionate, benevolent. Karan Mehra from Ye Rishta Kya Kehlata Hai with Nisha, last seen in Nach Baliye. Pooja and Shatranda.
Alawa from Ashiki 2. Mohit Malik from Survin Gogal and Aditi Malik from 2612. Heading Western Union Business Solution for India and Middle East. Kuwar and Charlie, Nasin and Nachbali. Jay Kalra from Bade Acche Lagte Hain with wife Bhavna and little angels Anya and Sayona. Producer of Neela Delhi Films Limited. Neha Saxena from Amitaka Amit and Shakti Arora from Pavitra Rishta. Soon to be more from Is Pyar Ko Kya Naam Do. Master Chef Sanjeev Kapoor, founder of Food Food with his wife Eleona Kapoor. From Saraswati.
Swati Chandra with Vivian Disena from Madhubala, Ekish Ekjunoon. Ladies and gentlemen, the brand ambassador of Beti, Anushka Ranjan.
Ladies and gentlemen, former Miss India and brand ambassador of Gitanjali, Ankita Sheri, with some of India's hottest men on television.
something people don't know about me? I'm quite stylish. क्योंकि हम शो में ये चीज़ नहीं दिखा सकते हैं, which is quite regressing for about myself. But otherwise, I really want to portray my good side of styling. ये फैंस के रिएक्शन के लिए कितनी तैयार हैं आप? क्योंकि उन्होंने आपको टीवी पे देखा जिस तरह से घर के बारे में देखा है. फैंस आर ऑलवेज एट अ गुड साइड एंड एट एन प्रेजिंग साइड ऑफ मी. इवन इफ आई डू एनीथिंग गुड, आई डू एनीथिंग बैड, yes, they are critical, but they are always in awe, you know, so that's the best part. Or they have seen me in the earlier fashion show, so again, I'm walking for this fashion show also. So it'll be good fun, or different pictures, you know, they keep asking for pictures. So I think today, after the show, I'm going to post a lot of pictures for them. Show ke baare mein bata hai, kiske liye aap utar rahe hain? Show is for the cause of Beti, it's a charity event, and it's always fun, you know, it's more than just walking the ramp, you know, you just go here, come here, meet people around, learn styles, learn good makeup, learn hairstyles. So it's a great learning process, I think. तैयारी क्या करनी है? Just प्री रिहर्सल्स बिफोर द शो एंड कॉस्ट्यूम ट्रायल्स होते हैं जो फिट नहीं आता बिकॉज यू नो इज द थिनेस्ट ऑफ साइज तो दे कुडंट मेक ऑल्टरेशंस होती हैं. सो इट्स जस्ट आई एम क्वाइट वरीड अबाउट माई कॉस्ट्यूम बट इट्स अ रेड एंड ब्लैक एंड अ वेरी फ्लैरी लहंगा दैट आई एम वेयरिंग सो इट्स गोइंग टू बी गुड. Not really. I think you know every girl here is dressed to kill. You know, so it's a cutthroat competition. But I think it's not just competition. It's just walking for a good cause. So just have fun, however you're looking. Thank you so much. For a change, we still like party attire. Me, dekhi hai. It's not a party attire. It's a daily wear. डिसाइडेड कि आज हम सुबह सबसे मिलने वाले हैं. इट्स फ्रेंडशिप डे सो कुछ ब्लैक एंड वाइट हो जाए बट देन आई थॉट वाज टू ब्लैक एंड वाइट तो मैंने थोड़ा सा कलर ऐड कर लिया. लिटिल ब्लू इन माय शूज एंड लिटिल ब्लू इन माय नेकलेस. तो सिंस इट्स ज्वेलरी तो थोड़ा सा ज्वेलरी पहन के आती. कितना अच्छा लगता है लाइक सेट्स पे कुछ अलग रहते हैं और हमें और इन रियल कुछ और देखने मिलता है. आई थिंक इट्स वेरी नाइस कि यू नो एक कैरेक्टर है और आप रियल में कुछ और है. द स्विच इज़ वेरी इंटरेस्टिंग क्योंकि जब आप पैकअप के बाद क्रिस्टल बनते हो और फिर एक्शन के बाद जीविका बनते हो तो बहुत मज़ा आता है. यू नो यू गेट टू लिव टू डिफरेंट लाइफ्स. इट्स लिविंग द बेस्ट ऑफ बोथ वर्ल्ड्स. सो आई थिंक आई रियली लाइक प्लेइंग जीविका एंड आई लव बींग क्रिस्टल टू. और कहीं ना कहीं एट द एंड ऑफ द डे दोनों मर्ज हो जाते हैं. थोड़ी सी जीविका क्रिस्टल में आ चुकी है और थोड़ी सी क्रिस्टल जीविका में चली गई. हम बेटी के लिए वॉक कर रहे हैं. इट्स अ फीमेल एम्पावरमेंट कॉज तो आई एम वेरी एक्साइटेड टू वॉक. शूटिंग के अलावा अपने डेली सोप के अलावा कुछ और करने मिलता है तो बहुत मज़ा आता है. स्पेशली इफ़ इट्स फॉर अ गुड कॉज तो हमें बहुत मज़ा आता है. तो आई एम वेरी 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 एक्साइटेड. ये मैं नहीं पहन रही हूँ ऑन द रैम. मैं एक ब्लैक एंड पिंक कलर की लहंगा साड़ी पहन रही हूँ. सो आई एम वेरी एक्साइटेड फॉर आई नीड टू गो चेंज. I hope I don't burn the ramp. उसके ऊपर बाकी के लोग भी चलने चाहिए एंड मैं आग से बचूँ. बट ऑब्वियसली आई एम गोइंग टू ट्राई वॉक माई बेस्ट एंड आई एम गोइंग टू बी वेयरिंग हील्स तो आई होप आई डोंट ट्रिप. थैंक यू. अरे
एक्चुअली आई एम नॉट वॉकिंग, मुझे कहा था उन्होंने बट सम पर्सनल वजह की वजह से मैं नहीं कर पाई, बट इधर सपोर्ट करने आई हूँ क्योंकि बहुत सारी मेरी फ्रेंड्स वॉक कर रही हैं और इतना अच्छा कॉज है एंड अनु रंजन इज़ अ गुड फ्रेंड, मोहिनी जो क्लोज डिज़ाइन कर रही है वो भी मेरी बहुत डियर फ्रेंड है, सो आई एम हियर टू सपोर्ट ऑल माई वुमेन हु आर अचीवर्स एंड दे आर रियली डूइंग अ गुड जॉब जो भी कर रही हैं लाइफ में. तो आई थिंक बेटी होते हुए सक्सेसफुल हैं, अपनी फैमिली को संभालती हैं, पेरेंट्स को संभालती हैं, तो उनको हम सपोर्ट कर रहे हैं एज बीइंग अ डॉटर एंड हैविंग अ लवली डॉटर. आई थिंक ये बहुत अच्छा कॉज है, इट्स वेरी क्लोज टू माई हार्ट, आई लव माई डॉटर, सो फॉर मी इट्स इम्पॉर्टेंट, बेटी बहुत ज़रूरी है. फैशन इन बॉलीवुड का काफ़ी पुराना रिश्ता रहा है, सो हाउ डू यू डिस्क्राइब इट? सी फैशन आजकल सिर्फ बॉलीवुड तक सीमित नहीं रह गया, हर महिला, हर लड़की, हर औरत जो सड़क पे होती है वो फैशन कॉन्शियस है, अपने हिसाब से, अपने काम के हिसाब से वो तैयार रहती है, कॉन्शियस रहती है. एंड आई थिंक सिर्फ लेडीज नहीं, आदमी भी काफ़ी फैशन कॉन्शियस है, बट ऑफकोर्स वी वुमेन लुक प्रिटियर देन द मेन, सो ऑलवेज ऑलवेज. सी ज्वेलरी आई थिंक कई बार ऐसे होता है कि मुझे लगता है ज्वेलरी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट सर्टन ओकेजन पे, शादियों पे, बट एवरी डे लाइफ में मुझे ज्वेलरी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं लगती, क्योंकि मुझे लगता है आई डोंट नीड ज्वेलरी टू एनहांस मी एंड नो वुमेन डज, शी डजंट, ऑल अस वुमेन. आई थिंक ज्वेलरी इज फन बट इट शुड नॉट बी कि हमारी लाइफ की अहमियत सिर्फ हमारे गहनों से है. एग्जैक्ट, क्योंकि हमारे में बहुत खूबियां हैं जो गहनों से ज़्यादा. She is yeah. so pretty. She doesn't. Does she need any jewelry? She herself is a diamond. I think women enjoy jewelry, but it should be enjoyment. It should not be obsession. Thank you.